अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं? खैरियत है? प्यारे भी माशाल्लाह से 3 बकरों का सेट आपके लिए निकाला है। बहुत ही खूबसूरत और उम्दा चीज़ है माशाल्लाह। उम्र जो इनकी ना 1 साल से ज़्यादा है माशाल्लाह। ज़ाल नस्ल क्वालिटी वाले बकरे हैं। कुर्बानी 2025 के लिए बेहतरीन कलेक्शन है। कोई 10-15 दिन का धुंधा होने वाला है, कोई ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने तक जो है ना तीनों माशाल्लाह से धुंधे होने वाले हैं। बकरे बड़े हाइट वाले, बड़ी माशाल्लाह से क्वालिटी वाले और फुल हैवी साइज़ के बड़े बकरे हैं माशाल्लाह। तीनों के तीनों ही आप चेक करें। ये माशाल्लाह से तीनों के तीनों बकरे चेक करें। ज़ाल नस्ल क्वालिटी में काफ़ी बड़े साइज़ के। कुर्बानी 2025 के लिए बेहतरीन कलेक्शन है। कुर्बानी के लिए चाहिए, सेल परचेजिंग के लिए तो बेहतरीन ज़ाल नस्ल क्वालिटी वाले बकरे हैं माशाल्लाह। इनकी हाइट की भी वीडियो भेजता हूँ आपको, दांतों की भी आपको चेक करा देते हैं। फुल बड़े साइज़ के ये चेक करें माशाल्लाह। ये और टटोरिया ये देखें माशाल्लाह। नकोड़ फेस ब्यूटी लुकिंग चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी खूबसूरत बकरे हैं ये आप देखें माशाल्लाह। ये फर्स्ट नंबर पे ये बकरा माशाल्लाह। बकरे का काद, जिसामत, हाइट, लंबाई चेक करें माशाल्लाह। काफ़ी बड़े साइज़ का बड़ा बकरा है माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं। ये चेक करें माशाल्लाह फर्स्ट नंबर वाला। ये चेक करें, बिल्कुल पक्का खीरा माशाल्लाह। दांतों में विथें काफ़ी पाई हुई हैं माशाल्लाह। ये बकरा चेक करें, खूबसूरत बकरा है। उम्र 12 से 12.5 महीने। काद की हाइट लंबाई काफ़ी अच्छी है माशाल्लाह। पक्का खीरा ज़ाद नस्ल क्वालिटी वाला बकरा है। ये भी आप चेक करें माशाल्लाह। इसके दांत भी आपको चेक करा देते हैं, तसल्ली से देखें माशाल्लाह। काद, हाइट और लंबाई काफ़ी अच्छी है बकरे की। फेस ब्यूटी काफ़ी अच्छा है बकरे का माशाल्लाह। ये चेक करें, बित्थें पाई हुई हैं माशाल्लाह से। 1 साल से उम्र ज़्यादा है। चेक कर लें टोरिया में। ये बकरा भी देखें माशाल्लाह। फुल बड़े साइज़ का बड़ा बकरा है माशाल्लाह। उम्र इसकी 1 साल से ज़्यादा है। काद, हाइट, लंबाई चेक कर सकते हैं। गुलाबी में है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है, खूबसूरत बकरा है। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह। चौड़ी छाती में है। ये देखें माशाल्लाह। फेस ब्यूटी लुकिंग। दांत भी आपको इसके चेक करा देता हूँ, तसल्ली से देखें आप। ये दांत माशाल्लाह से चेक करें। उम्र 1 साल से ज़्यादा है कन्फर्म माशाल्लाह।